शामी मेरे पास एक कैदी है। कौन सा? अंदर सब निकाल देखिए। दादी से खेलेंगे, बहुत मजा आएगा। हमारा दादी बहुत अच्छा है। गाड़ी कहाँ पड़ी हुई है? अच्छा ठीक है, बंदर से ढूंढ के लाता हूँ। ओके। चला गया है, लेकिन जरूर ले आएगा। A few moments later. ये देखो शामी में ले आया। वाह बहुत मजा आएगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो।